भाई ये हमारे पब्लिक, हमारे फॉलोअर्स को ये बताओ, ये टाइमिंग बेल्ट और टेंशनर वगैरह कितने पे चेंज करना चाहिए इको गाड़ी का? हाँ सही, अच्छा क्वेश्चन आपका। तो ये जैसे कि टाइमिंग बेल्ट तुम्हें हर 1 लाख किलोमीटर पे चेंज करना है, 1 लाख किलोमीटर पे। साथ में इसका टेंशनर, अब ये देखिए 1 लाख नहीं, कम से कम 1.5 लाख हो गया, टेंशनर में आवाज आ गया। अब अच्छा टाइम पे मैंने चेंज कर दिया, नहीं तो ये बेरिंग खराब होके बेल्ट टूटेगा, उसके बाद इंजन का काम निकलेगा। दोस्तों ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक्स अ लॉट।